अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद इजाज़, आप देख रहे हैं अल-क़ुदूस लैंडस्केपिंग सर्विस। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 032194711523। ये सेकंड पार्ट है हमारी वीडियो का। ये अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसमें मसाला डाल दिया है, शीट्स को नीट कर दिया है, सारी क्यारीज़ को भी नीट कर दिया है। अब इसमें हम स्टोन जो हम न्यू लेके आए हैं वो लगाएंगे। इसकी हम मेंटेनेंस के लिए आए थे। फर्स्ट पार्ट मैंने इससे पहले इसका बनाया, फिर आपको इंशाल्लाह हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पे स्टेप बाय स्टेप इसकी वीडियोस मिल जाएंगी। अब इसमें मसाला हमने डाल लिया, आप देख सकते हैं। इंशाल्लाह अभी हम इसको इसमें पेबल लगाएंगे और इसको नीट करके रीन्यू कर देंगे।